अस्सलाम वालेकुम भाईजान, कैसे हो? खैरिया जी, इंशाल्लाह बेहतरीन। लाला जी ये चीज़ देख रहे हैं ना, ये रोटी भी खा रहा है और घास भी खाता है अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत अच्छा बच्चा है, बनने वाला है। इसकी जो बड़ी बात है ना, इसके कान देख रहे हैं ना, बिल्कुल ओरिजिनल ये चीज़ें होती हैं, बिल्कुल इंच इंच जितनी कान जी इंशाल्लाह। और इसकी गर्दन देख रहे हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह फुट की गर्दन लगी है मेरा भाई। दुम भी बड़ी है, अच्छा बकरा है, बनेगा इंशाल्लाह। और कपूरे भी 2 हैं मेरा भाई, बच्चा बनेगा इंशाल्लाह। लाला जी इंशाल्लाह दुम भी बड़ी है, बाकी कोई चीज़ इसको बाल जितनी ऐब नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। रोटी खवा अभी मैं ज़रा टोरी बना रोटी दिखा लूँ। नहीं लाला इसके चौकी देख रहा है ना, इसके कान ओरिजिनल चीज़ है मेरा भाई। बड़ी गर्दन है, डबल हड्डी में है ये जो है ना, ये देख रहे हैं ना, छाती चौड़ी है इसकी, ये देख रहे हैं ना, हड्डी डबल हड्डी में है अल्हम्दुलिल्लाह। बनेगा बच्चा जी इंशाल्लाह। आवे ये यूं समझ ले हरण का बच्चा है अल्लाह के बंदे। इसके कान जो है ना बिल्कुल हरण की तरह हैं। बच्चा इंशाल्लाह बनेगा न डरा। बहुत बहुत ही वो जो है ना चालाक है, चालाक बहुत है। जी इंशाल्लाह लाला जी ये बच्चा बनेगा इंशाल्लाह। अदा पढ़ते क्या मान खोल ले जाने दे लाला जी। इसके गोडे गिट्टे जो है ना डबल हड्डी के हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये देख रहे हैं ना, पैर ज़्यादा लाल थोड़ा जैसे बरबरे होते हैं ना असली, वैसे ही हैं अल्हम्दुलिल्लाह जी इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।